दोस्तों चिकन चना मसाला बनाने के लिए 2-3 हरा मिर्चा, एक प्याज और एक टमाटर, उसके साथ आपका लाल मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला, गोटा जीरा और नमक स्वाद अनुसार। यहाँ पे हमने चना और आलू को प्रेशर कुकर में 2 सीटी देके ऑलरेडी रख दिया है हल्दी के साथ, जो आपको आगे से प्रिपेयर करके रखना है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल ज़्यादा यूज़ किया। तो तेल जब गर्म हो जाएगा उसके बाद आप जीरा डाल दीजिए, गोटा जीरा को। गोटा जीरा डालने के बाद आप प्याज डाल दीजिए इसमें। तो प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए जब तक ना इसका कलर गोल्डन ब्राउन तक ना हो जाए। उसके बाद प्याज डालने के बाद जब प्याज का कलर चेंज हो जाएगा उसके बाद टमाटर डाल दीजिए और टमाटर और प्याज को थोड़ा सा फ्राई कीजिए। जब टमाटर डालेंगे उसके बाद हरा मिर्च डाल दीजिए और उसको थोड़ा सा फ्राई कीजिए। जब ये फ्राई कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जितने भी मसाला था वो सब सारा मसाला इसमें डाल दीजिए आप। और मसाला डालने के बाद इसको अच्छी तरह से आपको भूनना है ताकि मसाला से जब तक ना तेल निकल ना जाए। जब आपका मसाला भून जाएगा उसके बाद इसमें नमक डाल दीजिए। जब आप नमक डाल दिया, नमक डालने के बाद थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए 2-3 मिनट तक। फ्राई करने के बाद आपका जो कलर है बहुत बढ़िया कलर आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे मैंने 100 ग्राम चिकन कट के रखा है, उसको आप दे दीजिए चिकन को। चिकन को देने के बाद आप उसको अच्छी तरह से थोड़ा सा इसके साथ मिला लीजिए और इसको कम से कम आप मीडियम फ्लेम पे आप पका सकते हैं और हाई फ्लेम पे भी आप पका सकते हैं 5 से 7 मिनट तक। तो दोस्तों देखिए, अभी मसाला से तेल छोड़ना शुरू हो गया। अभी आप 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट दे दीजिए। उसके साथ 2 बड़े चम्मच प्याज का पेस्ट दीजिए ताकि इसमें थोड़ा सा ग्रेवी टाइप का थिकनेस आए। यह ऑप्शनल है, प्याज का पेस्ट आप दे भी सकते हैं या नहीं भी दे सकते, लेकिन देने से आपका स्ट्रक्चर बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद उसको थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए 4 से 5 मिनट तक। फ्राई करने के बाद आपका जो चना मसाला है, चना जो रेडी करके रखे थे उसको आप दे दीजिए। तो चना रेडी करने के बाद इसको आप हाई फ्लेम में कम से कम 10 से 15 मिनट तक पकाना है। बस दोस्तों देखिए, रेडी हो गया है चना मसाला। तो अगर मेरी रेसिपी अच्छा लगा होगा तो आपको दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस रेसिपी को आपके घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत अच्छा रेसिपी, बहुत आपको पसंद आएगा। थैंक यू। चिकन चना मसाला के लिए चाहिए 2-3 हरा मिर्चा, एक प्याज, एक टमाटर। इसके साथ चाहिए आपको जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, गोटा जीरा और नमक स्वाद अनुसार। और इसके साथ चाहिए 100 ग्राम चिकन। यहाँ पे हमने चना और आलू को प्रेशर कुकर में 2 सीटी देके ऑलरेडी रख दिया है हल्दी के साथ, जो आपको आगे से प्रिपेयर करके रखना है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल ज़्यादा यूज़ किया। तेल जब गर्म हो जाएगा उसके बाद आप जीरा डाल दीजिए, गोटा जीरा को। गोटा जीरा डालने के बाद आप प्याज डाल दीजिए इसमें। तो प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए जब तक ना इसका कलर गोल्डन ब्राउन तक ना हो जाए। उसके बाद प्याज डालने के बाद जब प्याज का कलर चेंज हो जाएगा उसके बाद टमाटर डाल दीजिए और टमाटर और प्याज को थोड़ा सा फ्राई कीजिए। जब टमाटर डालेंगे उसके बाद हरा मिर्च डाल दीजिए और उसको थोड़ा सा फ्राई कीजिए। जब ये फ्राई कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जितने भी मसाला था वो सब सारा मसाला इसमें डाल दीजिए और मसाला डालने के बाद इसको अच्छी तरह से भूनना है ताकि मसाला से